मैनेजमेंट, ठीक है। आपको तो पता है अ बिजनेस इज प्रोन टू वेरियस टाइप्स ऑफ रिस्क, बिजनेस इज प्रोन यानी बिजनेस इज एक्सपोज टू वेरियस टाइप्स ऑफ रिस्क। तो इन टूडे सिनेरियो बिकॉज द बिजनेस इज डीलिंग विद सो मेनी टाइप्स ऑफ रिस्क, सो रिस्क मैनेजमेंट इज एन इंपरेटिव फंक्शन, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन फॉर एवरी कंपनी, फॉर एवरी बिजनेसमैन। So it is a very important function of every business, every company, risk management. अब ये होता क्या? Risk management पहले घुटना में भी बुद्धि होगा तो सोच करके बता दोगे। क्या risk management क्या one time है? It's an event, one time event management. So risk management is not a one time event management. It's a continuous process. It's a continuous process in which a businessman must identify the risk, evaluate the risk, assess the risk, and then try to reduce the risk. By adopting some procedure, we must try to reduce the risk for sustainable business development. Yahi hai risk management ka definition. Risk management is not a one-time event management. Risk management is not a one-time event management. It's a continuous process. So define what is risk management. Risk management may be defined as a process. Risk management may be defined as a process of risk identification. Risk management is a process of identifying the risk. Risk management is a process of identifying the risk, evaluating the risk, assessing, identifying the risk. Risk को पहले क्या करो? Identify कि तुम्हारे business में क्या-क्या risk है. फिर उसको evaluate करो, assess करो, assess करो कि उसका consequences क्या होगा अगर वो हो गया तो. सबसे पहले क्या करो? Identify. Identify के बाद पहले risk को identify कर लिए, फिर क्या कर लिए? Evaluate करो वो सब risk को, evaluate करो कि probability of happening those risks कितना है. ठीक है, what is the probability of happening of those risks, and then assess the consequences. We must assess the consequences and the impact that event will have, that risk will have on us. So risk management is a process of identifying the risk, evaluating the risk, assessing the risk, and then adopting the procedures to reduce the risk systematically, then adopting the procedure to reduce the risk systematically for a sustainable business development. So this is a definition of risk management. Define risk management. अभी हम लोग सीखे, risk management is not a one-time event management. It's a continuous process. Risk management may be defined as a process of identifying the risk, evaluating the risk. Risk management is a process of identifying the risk, evaluating the risk, assessing the identifying the risk, evaluating the risk, identifying the risk, evaluating the risk, assessing the risk. And then adopting a procedure to reduce the risk systematically. Adopt a procedure of systematic reduction of risk for sustainable business development. आखिरी बार एकदम definition साथ साथ बोल दो ताकि पूरा body के अंदर ऊपर नीचे सब समा जाए. Risk management may be defined as a process of identifying the risk, evaluating the risk, assessing the risk, and then adopting a procedure for systematic risk reduction for सस्टेनेबल बिजनेस डेवलपमेंट. अब एक बिजनेस में बहुत प्रकार के क्या रहते हैं बताओ? रिस्क. बिजनेस में जो रिस्क रहते हैं, अगर हम लोग बात करें इकोनॉमी लेवल पर, ठीक है, इफ यू टॉक एट इकोनॉमिक लेवल, एट इकोनॉमिक लेवल देयर कैन बी टू टाइप्स ऑफ रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क एंड अनसिस्टमैटिक रिस्क. ठीक है, सिस्टमैटिक रिस्क एंड at economic level, if you talk about the risk, it can be of two types. One will be what? Systematic risk, and another one will be unsystematic risk. Systematic risk and unsystematic risk. Systematic risk जो होता है ना, systematic risk, सोच करके बताओ, वो micro level पर होता है कि macro level पर? Systematic risk. Micro की macro. देखो बेटा, कैसी करना था, दो में से एक ही चुनना था, पर गलत ही चुना. मतलब समझ में आ रहा है, तुमको दो में से एक ही सिलेक्ट करना था, गैस ही किया, ठीक है, बट गलत ही गैस हुआ. तो ये मतलब गैस मत करना एग्जाम में, हम ये बोलना चाह रहे हैं. तो सिस्टमेटिक रिस्क जो होता है ना, वो तुमको समझ में नहीं आता सिस्टम का है. सिस्टम मतलब क्या हुआ? सिस्टम क्या एक कंपनी बनाता है क्या? तो ये मैक्रो लेवल पर है. क्योंकि ये मैक्रो लेवल पर है, इसलिए कंपनी लोग ये रिस्क को कंट्रोल कर सकता है कि अनकंट्रोलेबल है. फाइनली सही बोले, क्योंकि गेस नहीं किए, समझ करके बोले. तो सिस्टमेटिक रिस्क क्या है? मैक्रो. इट अराइजेस एट मैक्रो लेवल एंड इट इज अनकंट्रोलेबल. इट इज प्रेडिक्टेबल कि अनप्रेडिक्टेबल? मैक्रो लेवल है, कहां से प्रेडिक्ट कर सकोगे? इट इज अनप्रेडिक्टेबल. कब ग्लोबल रिसेशन आ जाए,
ठीक है, बिजनेस कैन नॉट ऑपरेट इन आइसोलेशन. तो अगर यूएसए में आइसोलेशन आएगा तो इंडिया को भी इंपैक्ट करेगा, इंडिया का बिजनेस को भी इंपैक्ट करेगा. यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? सो नो बिजनेस कैन रन इन, या नो बिजनेस एट ऑल कैन रन इन आइसोलेशन. तो इफ अचानक से अगर यूएस में रिसेशन आ गया, ग्लोबल रिसेशन आ गया, कोई बड़ा बैंक फेल कर गया, तो अगर कोई बड़ा बैंक फेल कर गया, ग्लोबल बैंक फेल कर गया, या फिर ग्लोबल रिसेशन आ गया, या फिर यूएस वाले लोग अपना इंटरेस्ट रेट हाइक कर दिया, इट विल इफेक्ट एवरी बिजनेस ऑफ इंडिया, एवरी बिग कॉर्पोरेट ऑफ इंडिया. सो दोस रिस्क आर कॉल्ड सिस्टमैटिक रिस्क. इट अराइजेस एट मैक्रो लेवल, बिकॉज इट अराइजेस एट मैक्रो लेवल, सो इट इज अनप्रेडिक्टेबल. बिकॉज इट इज अनप्रेडिक्टेबल, इट इज अनकंट्रोलेबल. इसमें मेरा कुछ करने का नहीं है. ये सिस्टम जनरेटेड रिस्क मैक्रो लेवल पर होता है, अनप्रेडिक्टेबल है, अनकंट्रोलेबल है. बट अनसिस्टमेटिक रिस्क जो होता है वो इकोनॉमी जो है ना, ओवरऑल इकोनॉमी को अफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये तुम्हारे बिजनेस के अंदर पैदा हुआ रिस्क है. अब तुम्हारे बिजनेस का रिस्क का मतलब क्या है? माइक्रो. और ये क्या है? प्रेडिक्टेबल है और कंट्रोलेबल है. प्रेडिक्टेबल एंड कंट्रोलेबल, एंड इट इज नॉट गोइंग टू अफेक्ट द एंटायर इकोनॉमी, रादर इट इज गोइंग टू अफेक्ट ओनली अ पर्टिकुलर इंडस्ट्री और पर्टिकुलर बिजनेस ऑपरेटिंग इन एन इंडस्ट्री. आइदर इट अफेक्ट अ पर्टिकुलर इंडस्ट्री और पर्टिकुलर बिजनेस ऑपरेटिंग इन दैट इंडस्ट्री. हम बताते हैं, जिन लोग दो चार मिनट भी लेट आते हैं ना, उन लोगों का चैप्टर ही छूट जाता है कि कौन सा चैप्टर चल रहा है. तो आप इतने भी इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप लेट आए. समझ में आ रहा है? मेरे से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बने हैं अभी आप. आपको अभी बहुत कुछ लाइफ में हासिल करना है. आप सीएसएस नहीं बने हैं. तो अगर सामने जो इंसान है वो टाइम पर आ जा रहा है, ठीक है, टाइम पर आना मतलब कम से कम आप मेरे पहले आओ. आप ऐसा नहीं बोल सकते कि सर लास्ट क्लास 15 मिनट लेट थे. तो सर को बहुत सारा काम रहता है, आपके लिए नोट्स बनाना रहता है. तो इट्स नॉट दैट कि आप यू गिव सो मच इंपॉर्टेंस टू योरसेल्फ, ठीक है, दैट यू स्टार्ट कमिंग लेट. तो अदरवाइज क्या होगा, आपको पता ही नहीं चलेगा चैप्टर कौन सा चल रहा है. और जिन लोग शुरू से आएगा उन लोग का एकदम जो है ना अलग ही लेवल पर ये चैप्टर चलेगा. चैप्टर का नाम क्या चल रहा है? फीलिंग आ गया कि सब कुछ किसके बारे में बात करने वाले हम लोग. रिस्क पक्का, रिस्क मैनेजमेंट का डेफिनेशन भी हम लोग पढ़ चुके हैं, एक बार वापस से दोहरा दे रहे हैं हम लास्ट टाइम लेट कमर्स के लिए. रिस्क मैनेजमेंट जो होता है, इट इज नॉट अ वन टाइम इवेंट मैनेजमेंट, इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस. इट मे बी डिफाइंड एज अ प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, इवैल्यूएटिंग, असेसिंग. प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, इवैल्यूएटिंग एंड असेसिंग. प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, इवैल्यूएटिंग एंड असेसिंग व्हाट? रिस्क एंड अडॉप्टिंग अ प्रोसीजर ऑफ सिस्टमैटिक रिस्क रिडक्शन. Adopting a process of systematic risk reduction for sustainable business development. मक्खन. दो तरीका का रिस्क होता है एट इकोनॉमी लेवल, सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक. याद हो चुका होगा, सिस्टमेटिक रिस्क जो रहता है वो मैक्रो लेवल का रिस्क है. एग्जाम्पल ग्लोबल रिसेशन, बिग बैंक फेल, बिग बैंक गेटिंग फेल, या फिर इंटरेस्ट रेट हाइक. दीज आर मैक्रो, दीज अराइजेस एट मैक्रो लेवल, अनकंट्रोलेबल है, अनप्रेडिक्टेबल है. अनसिस्टमेटिक रिस्क जो होता है वो माइक्रो लेवल का होता है, प्रेडिक्टेबल है, कंट्रोलेबल है, वो पूरा इकोनॉमी को अफेक्ट नहीं करेगा. इट विल अफेक्ट ओनली अ पर्टिकुलर बिजनेस और अ पर्टिकुलर इंडस्ट्री. अगर हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिस्क का बात करें जो बिजनेस को फेस करना पड़ता है, यानी सिस्टमेटिक एंड सिस्टमेटिक, बिजनेस को फेस करना पड़ता है. हाँ, केवल पर्टिकुलर बिजनेस को फेस करना पड़ता है. बिजनेस और सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक दोनों फेस करेगा, बट केवल मेरा ही बिजनेस को फेस करेगा अनसिस्टमेटिक रिस्क. अब अगर अनसिस्टमेटिक रिस्क का बात करें तो इट कैन बी बॉयज एंड गर्ल्स ऑफ टू टाइप्स, फाइनेंशियल रिस्क, नॉन फाइनेंशियल रिस्क. फाइनेंशियल, नॉन फाइनेंशियल. सो इट कैन बी ऑफ टू टाइप. अनसिस्टमेटिक रिस्क का अगर बात करें, इट कैन बी ऑफ टू टाइप्स. व्हाट आर द टू टाइप्स? फाइनेंशियल रिस्क एंड नॉन फाइनेंशियल रिस्क. पक्का? फाइनेंशियल रिस्क क्या होता है? विच विल हैव एन इंपैक्ट ऑन द फाइनेंशियल ऑफ बिजनेस. इट विल इंपैक्ट द फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ बिजनेस. The risk which impacts the financial position of business, financial risk. Non-financial risk, which does not have immediate impact on the financial position. If it does not have impact on the financial position at all, then it's not a risk at all. अभी नहीं होगा, कभी ना कभी हो. अगर कभी नहीं होगा, तब क्या करें? तो रिस्क ही नहीं है. नहीं समझाया? जैसे गुडविल अगर डैमेज हो जाए, रेपुटेशन डैमेज हो जाए, ये नॉन फाइनेंशियल है कि फाइनेंशियल? इतना समझ में आ रहा? नॉन फाइनेंशियल है. बट अगर हम बोले कभी इंपैक्ट नहीं होगा, तो रिस्क ही नहीं है. नहीं समझाया? समझाया क्या बोल रहे हैं? तो फाइनेंशियल रिस्क विच हैज इमीडिएट इंपैक्ट ऑन द फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ अ बिजनेस. नॉन फाइनेंशियल रिस्क इज दैट टाइप ऑफ रिस्क
which will not have immediate impact. Immediate impact nahi hoga on the financial position. तो बिल्कुल सही आप पकड़ रहे हैं, फाइनेंशियल रिस्क जो है उसका क्या होगा, फाइनेंशियल पोजीशन पर इंपैक्ट पड़ेगा, नॉन फाइनेंशियल का इंपैक्ट पड़ेगा बट इमीडिएट नहीं पड़ेगा. तो यही सब रिस्क को हम लोग को क्या करना है, मैनेज. सिस्टमैटिक रिस्क को तो छोड़ दो, तुम कुछ कर सकते हैं, तुम बउआ है, बउआ सिस्टमैटिक रिस्क के सामने. तुम इकोनॉमी को कंट्रोल कर लेगा, तुम यूएस का जो फेड मीटिंग है उसको कंट्रोल कर लेगा. हाँ, जो यूएस का फेडरल बैंक है, यूएस का जो फेड है, वो इंटरेस्ट रेट हाइक करेगा कि नहीं करेगा वो तुम्हारा सुन करके करेगा. ओ कौन, हम कौन है यूएस के सामने. सिस्टम को कंट्रोल कर लोगे तो अनप्रेडिक्टेबल है, अनकंट्रोलेबल है, बिकॉज इट अराइजेज एट मैक्रो लेवल. तो सिस्टमेटिक रिस्क को मैनेज कैसे करोगे. नहीं कर सकते, इट इज अनकंट्रोलेबल, वी कैनॉट कंट्रोल इट. वी कैन प्रिपेयर फॉर इट, वी कैन प्रिपेयर फॉर इट, बट वी कैनॉट कंट्रोल दैट सिस्टमैटिक रिस्क. वी कैन प्रिपेयर आवर सेल्स, वी कैन ब्रेस आवर सेल्स. अगर पता है एलियन अटैक होगा तुम रोक लोगे, बट वी कैन ब्रेस आवर सेल्स. नेक्स्ट, अनसिस्टमैटिक. अब अनसिस्टमैटिक जो है वो तुम्हारे बिजनेस के कारण, वो तुम्हारा बिजनेस को अफेक्ट कर रहा है, तुम जिस इंडस्ट्री में हो उस इंडस्ट्री को अफेक्ट कर रहा है. तो वो फाइनेंशियल भी हो सकता है, नॉन फाइनेंशियल. इमीडिएट इंपैक्ट ऑन द फाइनेंशियल पोजीशन फाइनेंशियल, नो इमीडिएट इंपैक्ट नॉन फाइनेंशियल. अब इसके विभिन्न विभिन्न प्रकार हैं, विभिन्न विभिन्न टाइप्स हैं. कितना टोली गए, फाइनेंशियल रिस्क. देखो इधर, फाइनेंशियल रिस्क के प्रकार फोकस. मार्केट रिस्क, विच रिस्क. तो फाइनेंशियल रिस्क कैन बी ऑफ सिक्स टाइप. एक होता मार्केट रिस्क, क्रेडिट रिस्क. बोलो सबसे पहला मार्केट रिस्क, हाँ क्रेडिट रिस्क. ऑपरेशनल रिस्क बोलो, लिक्विडिटी बोलो, लीगल, पॉलिटिकल. कटो याद कर लो, फाइनेंशियल रिस्क का छठाई बोल दो फटाफट. मार्केट रिस्क, क्रेडिट रिस्क, ऑपरेशनल रिस्क, लिक्विडिटी, लीगल, पॉलिटिकल. पक्का एकदम. अब एक एक करके हम आपको पढ़ा रहे हैं ये है क्या. सबसे पहले क्या, ऑल दीज आर द टाइप्स ऑफ व्हाट, फाइनेंशियल रिस्क. नो, मार्केट रिस्क जो है, मार्केट रिस्क ऑकर्स बिकॉज ऑफ द फ्लक्चुएशन इन द फाइनेंशियल मार्केट. मार्केट रिस्क ऑकर्स बिकॉज ऑफ द फ्लक्चुएशन इन द फाइनेंशियल मार्केट. इट कैन बी अगेन सब डिवाइडेड इनटू फोर टाइप्स. मार्केट रिस्क कैन बी अगेन सब डिवाइडेड इनटू फोर टाइप्स. बच्चा आंसर है पहले सिस्टमेटिक, अनसिस्टमेटिक, फिर अनसिस्टमेटिक, फाइनेंशियल, नॉन फाइनेंशियल, फिर फाइनेंशियल का छह. अब उसका भी सात पीढ़ी तक ले जाएंगे क्या ये मार्केट रिस्क. ये हम नहीं बताएंगे मार्केट रिस्क, फाउंडेशन का बच्चा को खड़ा करेंगे ना तुम्हारे सामने, वो भी बता देगा मार्केट रिस्क. लाइए सर आप बता देगा, मजाक नहीं कर रहे हैं. उसको ऑप्शन देंगे ना एमसीक्यू वाला, वो बता देगा. नहीं बेटा कुछ तो इज्जत रखो अपना, फाउंडेशन एमसीक्यू तुम बिना एमसीक्यू तो कम से कम बोलो. मार्केट रिस्क, मेरे लिपसिंग को समझो, हम लिपसिंग कर रहे हैं. इन्वेस्टमेंट नहीं गांजा, इंटरेस्ट. मार्केट रिस्क इंटरेस्ट रिस्क होता है. अरे मार्केट में और क्या चलता है, मार्केट में मार्केट फैक्टर्स क्या है, इंटरेस्ट है. एक करेंसी रिस्क है, मार्केट रिस्क में इंटरेस्ट रिस्क आ गया, करेंसी रिस्क आ गया. और बताओ, इंटरेस्ट रिस्क हो गया, करेंसी रिस्क हो गया, और बताओ. इक्विटी रिस्क होता है, कमोडिटी रिस्क होता है, बस. तो मार्केट में एक तो अपना इंटरेस्ट रिस्क है, एक करेंसी रिस्क है, इक्विटी रिस्क है, कमोडिटी रिस्क है. अगर इंटरेस्ट बढ़ गया, अब समझो तो मेरे को बताओ, अगर आज इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है तो जो पुराना बॉन्ड इशूड है, पुराना डिवेंचर इशूड है,
वो ध्यान से, इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो पुराना बॉन्ड्स और डिबेंचर जो पुराना बॉन्ड डिबेंचर जो इशूड है उसका दाम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? ये नहीं होगा, चेंज नहीं होगा। जो बोल रहा है वो तो गांजा लेकर के आया है। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो पुराना डिबेंचर बॉन्ड का क्या हो जाएगा, मार्केट प्राइस बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? क्यों घट जाएगा? हाँ घट जाएगा यार, क्योंकि समझो उस डिबेंचर बॉन्ड में अगर 10% मिल रहा था और अभी इंटरेस्ट रेट 12% मिल रहा है तो लोग क्या करेंगे? लोग 10% को फेवर नहीं करेंगे, 12% को फेवर करेंगे। नहीं समझ आया? सो नोबडी इज गोइंग टू डिमांड 10% बॉन्ड ना, एवरीबडी इज गोइंग टू डिमांड 12% बॉन्ड। सो पीपल विल स्टार्ट सेलिंग। नाउ इफ पीपल स्टार्ट सेलिंग वो 10% वाला बॉन्ड टू गेट देयर मनी एंड इन्वेस्ट इन 12% बॉन्ड, तो जो मार्केट प्राइस है 10% बॉन्ड का वो फॉल डाउन, जिसको समझने का औकात होना चाहिए, जिसको समझ में आ रहा है मतलब समझ जाओ, उसका दिमाग का जो ब्रेन सेल्स है बहुत ताजा है और अच्छा है। अगर नया बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट 12% है और मोहित अग्रवाल सर ने पुराना बॉन्ड खरीद रखा 10% का, तो हम क्या बेवकूफ हैं जो उस 10% में इन्वेस्टेड रहेंगे? हम क्या करेंगे? हमको 12% में लगाने का मन करेगा, हम 10% वाला बॉन्ड को क्या करेंगे? बेच करके जो रुपएगा उसको 12% में लगाएंगे। तो जिसको इतना बुद्धि होगा वो तो बेचना चालू कर देगा ना, तो 10% बॉन्ड क्या हो जाएगा, उसका मार्केट प्राइस क्या हो जाएगा? घट जाएगा सर, ऐसे तो जीरो हो जाएगा सभी पैसे का, एकदम गांजा। अब समझो, अब सब लोग 12% खरीदने जा रहे हैं तो 12% का मार्केट प्राइस क्या हो गया? बढ़ गया। और 10% का मार्केट प्राइस घट गया। अब इतना एक पॉइंट आएगा कि घट गया कि डैश, भले इंटरेस्ट कम है बट फेस वैल्यू के नीचे मिल रहा है, हे भगवान। तो भले ही इंटरेस्ट रेट कम है बट उसको रुपया भी तो कम देना पड़ रहा है। अब 12% मान लो मिल रहा है 1100 रुपया में पर बॉन्ड, और तुमको 10% वाला इंटरेस्ट रेट वाला बॉन्ड मिल रहा है मान लो फॉर एग्जांपल 980 रुपया में, तो अब तुम ऑब्वियस से बात है वो देखेगा कि भले ही वहां 2% ज्यादा मिल रहा है, 2% ज्यादा मिल रहा है, यहाँ 2% कम मिल रहा है, बट यहाँ रुपया भी तो कम लगाना पड़ रहा है। नहीं समझ आया? 980 रुपया में तुमको मिल जा रहा है बट तुमको इंटरेस्ट 10% ब्याज जो मिलेगा 980 के ऊपर मिलेगा कि 1000 के ऊपर मिलेगा, और वहां पर तुम 1100 रुपया लगा रहा है जब तुमको 1100 रुपया 12% नहीं मिलेगा 1000 के ऊपर। नहीं समझ आया? तो एक इक्विलिब्रियम पॉइंट आ जाएगा। बट शुरू में तो ऑब्वियस से बात है, द मोमेंट इंटरेस्ट रेट हाई, पुराना वाला जो डिबेंचर बॉन्ड है उसका दाम घटेगा पक्का। तो ये इंटरेस्ट के कारण होता है। और बताओ, अब करेंसी जो डॉलर रुपया का एक्सचेंज हो रहा है उसके कारण क्या बिजनेस को इंपैक्ट नहीं पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। इक्विटी रिस्क, मेरा जो शेयर्स लिस्टेड है उसका इक्विटी का जो फ्लक्चुएशन, उसके कारण मेरा कंपनी का वैल्यूएशन इफेक्ट नहीं होगा? बिल्कुल होगा। और बताओ, कॉमोडिटी रिस्क, ठीक है। अब जैसे अगर मान लो से फॉर एग्जांपल मैं एविएशन सेक्टर में हूं, इफ आई एम इन एविएशन सेक्टर, भैया मेरे को ATF चाहिए रहता है, एविएशन टर्बाइन फ्यूएल, कैसे बच्चे हैं? तो अगर क्रूड ऑयल का दाम क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो मेरा ऑपरेशन कॉस्ट क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। क्रूड ऑयल का दाम बढ़ गया वो भी मेरे लिए एक रिस्क है। तो ये सब कौन सा रिस्क है? मार्केट रिस्क। यू अंडरस्टैंड? तो मार्केट रिस्क का चार्ट तो फटाफट बता दो। इंटरेस्ट, करेंसी, इक्विटी, कमोडिटी। और बताओ, हाँ, क्रेडिट रिस्क। अब क्रेडिट रिस्क समझ में आ रहा है क्या? क्रेडिट रिस्क ये है कि बोरोअर डिफॉल्टिंग, क्रेडिट रिस्क इज अ रिस्क दैट बोरोअर डिफॉल्ट। मान लो फॉर एग्जांपल आई एम अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ठीक है, मैंने क्रेडिट दे रखा है, अब वो बोरोअर क्या कर दिया? डिफॉल्ट से मेरे रिस्क है, क्रेडिट रिस्क है। या फिर मान लो आई एम अ ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, मेरा डेटा डिफॉल्ट कर दिया, वो भी तो मेरे लिए क्रेडिट रिस्क है। हम डेटर को उधार में माल बेचे, डेस्क पैसा मार लिया, क्रेडिट रिस्क। बैंक ने लोन दिया, फाइनेंशियल ने लोन दिया, पैसा मार लिया, बोरोअर ने, क्रेडिट रिस्क। डेटर को उधार में माल बेचा, पैसा मार लिया, क्रेडिट रिस्क। ऑपरेशनल रिस्क, चल बे ना लो बेटा लेबर लोग स्ट्राइक कर दिया, ऑपरेशनल रिस्क। रॉ मटेरियल सप्लायर रॉ मटेरियल देने से मना कर दिया, ऑपरेशनल रिस्क। लेबर रिस्क, रॉ मटेरियल रिस्क, ऑल दीज आर टाइप्स ऑफ व्हाट? ऑपरेशनल रिस्क। लिक्विडिटी रिस्क, लिक्विडिटी रिस्क जो होता है, लिक्विडिटी रिस्क मेरे बच्चों जो होता है वो दो कारण होता है। एक तो आपका रिसिप्ट और पेमेंट में मिसमैच है, देयर इज अ टेंपरेरी मिसमैच बिटवीन, इसको ट्रेडिंग रिस्क बोलते हैं। लिक्विडिटी रिस्क में अगर रिसिप्ट पेमेंट में मिसमैच हो जाता है तो ट्रेडिंग रिस्क, या फिर आपको कोई फंड नहीं दे रहा तो फंडिंग रिस्क। आपका लिक्विडिटी टाइट क्यों है? आपका लिक्विडिटी पोजीशन खराब क्यों है? लिक्विडिटी पोजीशन आपका इसलिए खराब है क्योंकि आपका रिसिप्ट और पेमेंट में देयर इज अ टेंपरेरी मिसमैच बिटवीन द रिसिप्ट एंड द पेमेंट, देयर इज अ टेंपरेरी मिसमैच बिटवीन द
Risks and payment, it is known as which risk? Liquidity risk. Liquidity का कौन सा risk? Trading risk. मतलब आप जो trade कर रहे हैं, धंधा कर रहे हैं, उसमें receipts कम आ रहा है, payment ज्यादा आ रहा है. ठीक है, तो mismatch है receipts and payment में. तो आपका liquidity crunch चलेगा जब mismatch रहेगा. और बताओ क्या रहता है? Funding risk. आपको कोई bank finance करने को ready नहीं है, तो funding risk है. Legal risk आप समझते ही है. Lawsuits वगैरह जो चल रहा है वो सब क्या है? Legal risk. Political risk आप समझते ही है कि अगर कंट्री का पॉलिटिकल पार्टीज ब्रेकडाउन हो गया, पॉलिटिकल अनरेस्ट हो गया, तो दिस आर पॉलिटिकल, दिस आर ऑल टाइप्स ऑफ फाइनेंशियल. ठीक है, आप बोलेंगे सर पॉलिटिकल रिस्क तो नॉन फाइनेंशियल में ले लो. नहीं, पॉलिटिकल रिस्क को आपका इंस्टीट्यूट फाइनेंशियल माना है, हम भी इसको फाइनेंशियल ही मानेंगे. पॉलिटिकल रिस्क जो है उसमें यहां पर आपको ये लिखना है कि इमीडिएट इंपैक्ट पड़ जाएगा अगर पॉलिटिकल क्या हो जाए, अनरेस्ट हो जाए. ठीक है, इमीडिएट इंपैक्ट हो सकता है डोमेस्टिक को नहीं पड़े, बट जो एमएनसीज है उनको पड़े. इमीडिएट इंपैक्ट मे नॉट बी ऑन डोमेस्टिक कंपनीज बट श्योरली ऑन एमएनसीज. अगर मान लो फॉर एग्जांपल गांधी जी का सरकार वापस आ गया, महात्मा गांधी जी टाइप का इंसान का सरकार, ठीक है, और वो बोल दिए स्वदेशी मूवमेंट, या मान लो रामदेव को पीएम बना दिया इन लोग, बीजेपी का कोई भरोसा नहीं है. समझ में आ रहा है? जब योगी को यूपी में बना सकता है तो रामदेव को भी बना सकता है. ठीक है, तो जब मान लो मोदी जी आज से 20-25 साल बाद रिटायरमेंट लेंगे और इनको बना दिया ये रामदेव को पीएम बना दिया, अब वो तो स्वदेशी चालू कर देगा. जितना भी बोलेगा फॉरेन कंपनी है सब यहां से जाओ. लो बेटा, पॉलिटिकल अनरेस्ट उसके ऊपर क्या है, इमीडिएट इंपैक्ट पड़ेगा कि बाद में इंपैक्ट पड़ेगा? मक्खन एकदम क्लियर है? नाउ कमिंग टू बिजनेस. नॉन फाइनेंशियल रिस्क. अब अगर हम लोग नॉन फाइनेंशियल रिस्क का बात करें दोस्तों, तो नॉन फाइनेंशियल रिस्क में एक बिजनेस रिस्क ले लो. ठीक है, बिजनेस रिस्क ले लो आप. ठीक है, एक आप डिजास्टर रिस्क ले लो. कौन सा? एक आप फ्रॉड रिस्क ले लो बेटा. ठीक है बेटा, आप एक ट्रांजैक्शन रिस्क ले लो और एक रेप्यूटेशन रिस्क ले लो. ठीक है, और एक आप कंप्लायंस रिस्क ले लो. बस इतना ही बेटा. और एक तो स्ट्रेटजी. Which types of this? चलो जाओ. Business, compliance, disaster, fraud, strategy, reputation, transaction. Simple. कितना डॉ है? बस 60 या कितना यहाँ? कितना? नहीं नहीं 6 और 7. है तो याद हो गया होगा, झूठ मत बोलो. क्या बताओ? मार्केट के अंदर करेंसी है, कॉमोडिटी है, इक्विटी है, करेंसी है, कॉमोडिटी है, करेंसी है, कॉमोडिटी है, इक्विटी है, इंटरेस्ट है. मार्केट रिस्क, क्रेडिट रिस्क, पॉलिटिकल रिस्क, ऑपरेशनल. एक सेकेंड. क्रेडिट रिस्क, मार्केट रिस्क, पॉलिटिकल रिस्क, ऑपरेशनल रिस्क, लीगल रिस्क, लिक्विडिटी. लिक्विडिटी में भी अब दो प्रकार है, ट्रेडिंग रिस्क, फंडिंग रिस्क. मक्खन पक्का? अब सर ये सब याद कैसे होगा सर? देखो बेटा, जब हमको इस उम्र में याद हो सकता है और मेरे को तो एक दिन में 5 बैच पढ़ाना रहता है, 4 से 5 बैच, तो तुम्हारा तो लाइफ समझ में आ रहा है, आसान है. तो इसको याद कैसे करोगे? एक्रोनिम बना करके. बिना एक्रोनिम के कुछ नहीं है. बनाओ कोई अच्छा सा एक्रोनिम. वेरी गुड, हम भी यही बनाए थे. कौन बोला? तो अब आप अगर लास्ट वाला मेरा ध्यान से सुने होंगे, लास्ट जो अभी हम एकदम इमीडिएट रिवीजन करवाए, हमने किस मैंने किस ऑर्डर में करवाया, आप नोटिस नहीं किए होंगे. जो नोटिस किया बेटा बना लिया. जो अब नोटिस करो, एकदम लास्ट जो मैंने अभी 2 सेकंड पहले करवाया, अब रिवाइंड करके देख लीजिए. क्रेडिट रिस्क, मार्केट रिस्क, क्रेडिट मार्केट, पॉलिटिकल, ऑपरेशनल, लीगल, लिक्विडिटी. याद है इसी ऑर्डर में बोला था? सीएम पोल. अरे सीएम लोग कैसे पोल होता है? अरे सीएम पोल याद हो जाएगा. और ये तो बेटा अपना नॉन फाइनेंशियल रिस्क जो है बीसीडी. बेटा ई उतना मैनेज करना पड़ेगा, इसे कुछ बनता तो बना देना. बीसीडी एफ
लाइन बाय लाइन एकदम। और ये हम लोग का सचिन रमेश तेंदुलकर, और इसकी क्या है जो आर एस पी, हम तो भैया सचिन रमेश तेंदुलकर के नाम से याद कर लेते हैं। नहीं समझाया, तुम आर एस टी कर लो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, बट आर एस टी कैसे याद आएगा, पी क्यू आर भी आ सकता है, ए बी सी डी तो समझ में आता है, चलो ए से कुछ नहीं बनना, चलो बी सी डी, बी सी डी बहुत शुरू में है, अचानक आर एस टी कैसे याद आ जाएगा, तुमको जैसे याद हो भैया, हमको तो सचिन रमेश तेंदुलकर के नाम से याद होता है। हाँ तो बताओ, बिजनेस कंप्लायंस, अब तुमको सी से ही नहीं याद आ रहा है तब तो फिर दिक्कत है, मतलब ये तो पता है कि सी से एक पॉइंट है, बोलो क्या था, एक बार तो पढ़ना ही पड़ेगा ना, बिजनेस इज कंप्लायंस इज डिजास्टर फ्रॉड एस आर टी स्ट्रैटेजी रेप्यूटेशन ट्रांजेक्शन। अब एक एक करके नॉन फाइनेंशियल रिस्क अगर बात करें, बिजनेस रिस्क, ये एक नॉन फाइनेंशियल रिस्क है सर, ये क्या है रिस्क, बिजनेस करना ही तो रिस्क है, बिकॉज ऑफ अनसर्टेन प्रॉफिट और द पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस, यहां पर बिजनेस रिस्क क्या है, अनसर्टेन प्रॉफिट और द पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस, सो दिस रिस्क इज कॉल्ड बिजनेस रिस्क। कंप्लायंस रिस्क चैप्टर पढ़े हो कंप्लायंस रिस्क का, कि अगर आपने नॉन कंप्लायंस कर दिया तो टना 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 हो जाएगा, हे भगवान, रोड ब्लॉक ऑफ फंड, वेरी गुड एक्सेलेंट, रोड ब्लॉक ऑफ फंडिंग हो जाएगा, रोड ब्लॉक ऑफ लोन फ्रॉम बैंक, रोड ब्लॉक ऑफ फंडिंग, रोड ब्लॉक ऑफ लोन फ्रॉम बैंक एंड फाइनेंशियल, रेपुटेशन गॉन, तो कंप्लायंस रिस्क आराम से, डिजास्टर रिस्क, एलियन अटैक, अर्थक्वेक, सुनामी, दिस आर कॉल्ड डिजास्टर, फ्रॉड रिस्क मैनेजमेंट, फ्रॉड और एम्प्लॉइज फ्रॉड, फ्रॉड रिस्क कैन बी मैनेजमेंट फ्रॉड और एम्प्लॉइज फ्रॉड, ट्रांजेक्शन रिस्क में भाई हम किसी के साथ क्या किए, ट्रांजेक्शन किए और वो मेरे को धोखा दे दिया, ठीक है, रेप्यूटेशन रिस्क, अब मीडिया अगर नेगेटिव इमेज दिखा दिया, मीडिया अगर, तो फिर क्या हो जाएगा आपका, रेप्यूटेशन रिस्क, मीडिया अगर नेगेटिव इमेज दिखा दिया बिजनेस का तो क्या हो जाएगा, रेप्यूटेशन, और एक क्या होता है स्ट्रैटेजी रिस्क, मतलब डायरेक्टर्स लोग जो था उन लोग गलत स्ट्रैटेजी बना रखा है, जिन लोग जिसका पता आज नहीं चलेगा बट कभी ना कभी तो चलेगा ना, स्ट्रैटेजी अगर तुम्हारा फेल कर गया ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, तुमको पता चलेगा कि तुमने जो स्ट्रैटेजी एक साल पहले लिया था वो सही था कि नहीं, जैसे डिमोनेटाइजेशन एक स्ट्रैटेजी, वो तो अब पता चल रहा है ना कि वो सक्सेस था कि फेल था, कोई 10 दिन 15 दिन में तो नहीं बता सकता था, आपको क्या लगता है डिमोनेटाइजेशन क्या था, इट वॉज सक्सेस और अ फेलियर, हाँ जो इंटेंशन था वो नहीं हुआ, बनाया ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पता चलता है, इसलिए मोदी जी भी शुरू में वही बोले थे गोवा में जाकर के, जब वो रोने लगे थे गोवा में, तो देखा नहीं होगा जिन लोग देखा था, 8 नवंबर 2016 को डिमोनेटाइजेशन हुआ था, फिर 2-4 दिन बाद गोवा चले गए थे, फिर मानना जरूरी है, प्रेशर बहुत रहता है, लेकिन हम आज तक नहीं गए हैं, कितने बड़े हो चुके हैं, क्या बोल रहे हैं, डिज्नीलैंड, यस आई हैव बीन बट आई हैव नॉट बीन टू, बेटा डिज्नीलैंड कहां बेटा और गोवा कहां, हम सुनते हैं गोवा ज्यादा अच्छा है, बच्चे बताते हैं मेरे को, तो हम बोलते हैं रिटायरमेंट के बाद जाएंगे, तो बच्चे बोलते नहीं फिर, तो मोदी जी गोवा में यही तो बोले थे ना डिमोनेटाइजेशन में, तो मुझे कितना दिन दो, 50 दिन दो, फिर सूली पे लटका देना, ये लटका देना, वो लटका देना, 50 दिन में आपको परिणाम सामने नहीं दिखाई दिया, रिजल्ट सामने नहीं दिखाई दिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो बोल देंगे तो लटका दोगे तुम, तो भैया स्ट्रेटेजी रिस्क जो है वो फाइनेंशियल है कि नॉन फाइनेंशियल, उसका इमीडिएट इंपैक्ट पड़ने वाला नहीं, तो बता दो मेरे को 13-2 पॉइंट, पहले मेरे को नॉन फाइनेंशियल का बता दो, बीसीडीएफ सचिन रमेश तेंदुलकर, बिजनेस बी फॉर बिजनेस, बिजनेस से समझ में आया, पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस, अनसर्टेनिटी रिटर्न, कंप्लायंस, डिजास्टर तो आराम से लिख सकोगे, फ्रॉड आराम से लिख सकोगे, स्ट्रैटेजी ऐसा टी, हाँ हम तो सचिन रमेश तेंदुलकर, स्ट्रैटेजी रिस्क रेप्यूटेशन ट्रांजेक्शन, स्ट्रैटेजी रिस्क रेप्यूटेशन ट्रांजेक्शन, और फाइनेंशियल रिस्क तो बहुत सिंपल था, सीएम बोल, क्रेडिट रिस्क, मार्केट रिस्क, पॉलिटिकल ऑपरेशनल लीगल लिक्विडिटी, यही सबको तो क्या करना है, मैनेज, कैसे मैनेज करो, क्या कर लोगे, क्या कर लोगे रिस्क को रिड्यूस करने के लिए, मैनेज करने के लिए, देखो रिस्क को ट्रांसफर कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं,
रिटेन कर सकते हैं? बोलो, हाउ डू वी मैनेज द रिस्क बाय ट्रांसफरिंग द रिस्क? रिस्क ट्रांसफर, रिस्क रिडक्शन, रिस्क अवॉइडेंस, रिस्क ट्रांसफर, रिस्क रिडक्शन, रिस्क अवॉइडेंस, रिस्क रिटेंशन, रिस्क रिटेंशन, रिटेंशन, रिस्क इंश्योरेंस, एक एक करके बताओ। अरे मीनिंग बताओ, सबसे पहला क्या है मीनिंग बताओ? हा हा, किसको ट्रांसफर कर दोगे? रिस्क टू होम यू विल ट्रांसफर, लेट अस टॉक इन इंग्लिश। क्या चीज ट्रांसफर कर दो? हम बोले किसको ट्रांसफर कर दो, किसको ट्रांसफर कर दो? बोले रिस्क को ट्रांसफर कर देंगे। Whom will you transfer the risk? Yeah, we need to transfer the risk, but to whom? So risk insurance mein kya karwaoge? Risk insurance mein kya karwayega? We both sara point padha tha na, ha mere pyare ganjha, jisme tha risk transfer, risk reduction, risk avoidance, risk retention, risk insurance. So risk insurance mein kya likhoge? तो मेरे बच्चों को एक पॉइंट का मीनिंग पता चल चुका है, रिस्क इंश्योरेंस, कि बिजनेस के जो रिस्क हैं वो आप क्या करवा लो, इंश्योर। कि अगर ये हादसा हो गया, मैं प्रीमियम दे रहा हूं, अगर ये हादसा हो गया मेरे को क्या मिलना चाहिए? कंपनसेशन। रिस्क के कारण क्या होगा? फाइनेंशियल लॉस, नॉन फाइनेंशियल लॉस, नॉन फाइनेंशियल लॉस भी कभी ना कभी फाइनेंशियल लॉस में कन्वर्ट होगा, तो मेरे को वो सबके लिए क्या चाहिए? कंपनसेशन फ्रॉम इंश्योरेंस कंपनी टू मिटिगेट द फाइनेंशियल लॉस। पक्का ये हो गया रिस्क इंश्योरेंस। रिस्क ट्रांसफर क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन में तो बहुत सारा डिपार्टमेंट है। अब एक डिपार्टमेंट अगर कोई ऐसा काम कर रहा है जिसमें उसका कोर कॉम्पिटेंसी नहीं है, फिर भी उसको करना पड़ रहा है, तो बेटर यह है कि वो उसका जो रिस्क है वो उस डिपार्टमेंट को ट्रांसफर कर दे जिसका कोर कॉम्पिटेंसी वो काम कर रहा है। ट्रांसफर द रिस्क टू अनदर डिपार्टमेंट हैविंग द कोर कॉम्पिटेंसी इन सच वर्क। बहुत बार क्या होता है, एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को एक पर्टिकुलर काम करना पड़ता है जिसमें उसका कोर कॉम्पिटेंसी नहीं है, किसी और का है, तो वो डिपार्टमेंट क्यों नहीं कर रहा, वो ऑलरेडी ओवरवर्क्ड है। तो कम से कम हम लोग बोलते हैं, हम लोग कर तो रहे हैं लेकिन लायबिलिटी हम लोग का नहीं रहेगा भाई, रिस्क तुम में उठाना, मतलब मॉनिटर कर लेना अच्छे से, कीप ऑन चेकिंग, दैट इज कॉल्ड रिस्क ट्रांसफर। रिस्क टू अनदर डिपार्टमेंट हैविंग द कोर कॉम्पिटेंसी इन दैट वर्क। आगे बढ़ो। रिस्क रिडक्शन इज पॉसिबल बाय प्रॉपर इंटरनल कंट्रोल मेजर, टेक स्ट्रॉन्ग इंटरनल कंट्रोल मेजर, बिल्ड इंटरनल कंट्रोल, बिल्ड प्रॉपर वे ऑफ वर्किंग टू रिड्यूस द रिस्क अवॉइडेंस। अगर एक बहुत रिस्की प्रोजेक्ट है, बहुत रिस्की प्रोजेक्ट है, अवॉइड कर दो, मतलब तुम्हारे पास मैन पावर नहीं है, तुम्हारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है, you don't have the manpower, you don't have the technology, you don't have adequate funds to perform that project, avoid that project, that is called risk avoidance. Risk retention, risk insurance samajh aaya? Risk retention kya hota hai? Do prakar, ya to uska koi insurance hai hi nahi, ya hai but uska premium itna hai ki wo risk ka jo amount rahega usse bhi zyada, इससे अच्छा तो फिर वो हो जाने दो, दैट इज कॉल्ड रिस्क रिटेंशन, विल रिटेन द रिस्क, जो होगा देखा जाए। क्यों? आइदर इट कैन नॉट बी इंश्योर्ड, और इफ इट कैन बी इंश्योर्ड द प्रीमियम पेमेंट विल बी मोर देन द कंसिक्वेंसेस, कंसिक्वेंशियल अमाउंट। जैसे वॉर इंश्योरेंस करवा लोगे, इसका इंश्योरेंस नहीं होता तो ये रिस्क हम लोग को क्या करना पड़ेगा? रिटेन। और तो ये सब तरीके से हम लोग रिस्क को क्या करते हैं बताओ, मैनेज। पूरा चैप्टर का ओवरव्यू मिल चुका है, पूरा कंसेप्ट क्लियर है, अब आइए कितना बच्चा लोग कल वाला पढ़ाई कली कर लिया था, फुल एंड एक्सीलेंट, कितना देर लगा, कौन कौन सा चैप्टर कल था,
लास्ट क्लास में तो एक चैप्टर था, उसके पहले वाला में दो चैप्टर था ना, तो पहले वो दो चैप्टर वाला बताओ, चैप्टर 7 और 10 था। 10 तो माइनॉरिटी वाला था, प्रमोटर के बारे में, और 7 क्या था, स्टेक होल्डर्स वाला ना, कॉर्पोरेट गवर्नेंस एंड स्टेक होल्डर। तो दोनों चैप्टर मिलाकर के क्या 1 घंटा से ज्यादा लग गया, 1 घंटा मैक्स, 1.25 घंटा मतलब 1 घंटा पूरा याद कर लिए होगे, और जो 1.5 घंटा 2 घंटा भी नहीं पढ़ रहा है तो फिर क्यों पढ़ रहा है, वो तो गृहस्थ जीवन में जा चुका है, बाल बच्चे होंगे उनको मैनेज कर रहे होंगे, एंड इनफैक्ट हम बता दें D2H में ऐसे ऐसे भी जन है जो ऑलरेडी बहुत गृहस्थ जीवन में घुसे हुए हैं, बट उनका पढ़ाई का पैशन ऐसा है कि वो कोर्स जो है फाइनल में है अभी तो ना, मतलब वन ऑफ माय स्टूडेंट मोर देन 50 इयर्स, बट इट इज हिज पैशन दैट ड्राइव्स हिम। और तुम लोग को देखो, यंग ब्लड ओल्ड एट हार्ट, पढ़ाई करो, एक दिन में कम से कम आउटपुट 7-8 घंटा का तो निकालो पढ़ाई का, ये तो बेर मिनिमम है, 8 घंटा तो बेर मिनिमम, ट्यूशन हटा करके बोल रहे हैं, ट्यूशन हटा करके 7-8 घंटा, 24 घंटा होता है दिन में, बेशरम मेरा, नहीं पढ़ रहा है तो मरेगा, पढ़ रहा है तो जीवन बन जाएगा। और कोई बोले जॉब वॉब नहीं मिलता, भाई मेरे पास आ जाना, हम रखवा देंगे, तो नया मेरा सोर्स किसके काम आएगा, मेरे को जॉब करना नहीं है, मेरे बच्चे अभी बहुत ज्यादा ही छोटे हैं, उनको जॉब करना लगभग लगभग अभी 20 साल बाकी है, 20-22 में तो जॉब करता ना, 22-23, तो उनको 18-19-20 साल तक कोई जॉब नहीं चाहिए, तो तुम लोग को रखवाएंगे उसमें ही तो मेरा इंटेंशन है, तो फिर क्या होगा, तुमको रखवाएंगे तो फिर तुम मेरा सोर्स का आदमी बन जाएगा, तो जब तुम सीनियर पोजीशन पर जाएगा हम तुमको फोन करेंगे, भेज रहे हैं एक जन को, एक और स्टूडेंट को, तुम रखेगा कि नहीं रखेगा, टैलेंट के बेसिस पर, अनटैलेंटेड नहीं, नॉट टैलेंटेड नहीं, टैलेंट के बेसिस, जब टैलेंटेड लोग को जॉब नहीं मिलता है तो ये हम लोग का कर्तव्य है तुम लोग को आगे बढ़ाए। चलिए आइए, रिस्क मैनेजमेंट बहुत सिंपल है रे, क्वेश्चन है व्हाट इज रिस्क मैनेजमेंट, बॉक्स लगा दो इसको फटाफट, बहुत ही क्रिस्पी चैप्टर है, एटलीस्ट बेटर देन गवर्नेंस। What is this management? Box lagaya? It is not a particular event management. Event management matlab shaadi wadi ka baat nahi kar rahe hain log. Event management matlab ye one time nahi hai. It is not a particular event management. Ye koi particular event ko manage nahi kar raha. It's a continuous process of. It's a continuous process of. Bata definition diya tha aapne. It's a continuous process of identifying. पहले आइडेंटिफाई करो, इवेल्युएट करो, असेस करो, क्या चीज को, रिस्क को, आइडेंटिफाइंग, इवेल्युएटिंग, असेसिंग द रिस्क वेदर इनहेरेंट और पोटेंशियल, एंड अडॉप्टिंग द मेथड्स फॉर इट्स सिस्टमेटिक रिडक्शन, अडॉप्टिंग मेथड्स फॉर इट्स फॉर सस्टेनेबल बिजनेस डेवलपमेंट। याद हो गया, बोलो मुंह खोल करके, इट्स अ कंटिन्यूअस प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, इवेल्युएटिंग, assessing, identifying, evaluating, assessing, identifying, evaluating, assessing the risk, whether inherent or potential, वो याद हो तो लिख देना, ये तो identifying, evaluating and assessing the risk, and adopting the process of systematic reduction in risk for sustainable business development. Risk is inherent in every business, धंधा करोगे तो risk है, चाहे वो financial हो चाहे non-financial हो, और हम लोग तो financial, non-financial का साथ पीढ़ी पढ़ चुके हैं, whether it be financial or financial, कैसे याद करोगे, CM poll, non financial, BCDFSRT, risk management begins with risk identification, पहले risk को identify तो करो, analyze तो करो, assess तो करो, and फिर mitigate करो, mitigate करो, mitigate कैसे करोगे, रिस्क को मिटिगेट यानी खत्म कैसे करोगे, या तो रिस्क को अवॉइड करके, या रिड्यूस करके, या ऑप्टिमाइज, मतलब
जितना तुम्हारा औकात हो उतना ही रिस्क उठाओ, ऑप्टिमाइज ऑप्टिमम रिस्क, या फिर रिस्क शेयरिंग और रिस्क रिटेंशन। मक्खन एग्जाम, रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक से क्या होगा ना, आपको अर्ली वार्निंग सिग्नल मिल जाएगा, सो दैट इट मे बी एड्रेस इन टाइम, ताकि हम लोग उस रिस्क को समय रहते सुलटा सके। अर्ली वार्निंग टू एड्रेस इन टाइम। रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस प्रोवाइड्स अ फ्रेमवर्क, ये एक ढांचा तैयार करता है। फ्रेमवर्क मतलब स्ट्रक्चर, ये एक ढांचा तैयार करता है। क्या ढांचा तैयार करेगा, सुनना बहुत सिंपल है, ताकि नया प्रोजेक्ट ऐसे ही कर लो कि पहले रिस्क को भाप लो, उसके बाद डिसाइड करो कि प्रोजेक्ट करना है कि नया प्रोजेक्ट करने के पहले रिस्क को एनालाइज करो। और दूसरा चीज बोल रहा है, जो प्रोजेक्ट कर रहे हो, प्रोजेक्ट ले चुके हो, उसको मॉनिटर करते जाओ कि नया रिस्क डेवलप तो नहीं हो गया। नया प्रोजेक्ट लेने के पहले रिस्क को इवेल्युएट कर लो, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट को मॉनिटर करते चलो। To ensure that all the foreseeable risks, ensure that, बिल्कुल ensure that all the foreseeable, foreseeable मतलब जो दिख रहा है तुमको future में, ensure that all the foreseeable यानी future risks involved are actually understood. Future risks involved are, जो future में risk involved है तुमने उसको समझा है ना, are actually understood and accepted before important decisions are taken. Possible risks are actually understood and accepted before important decisions are. मतलब future का risk को समझ लो before you take any important, and जो new ongoing operations है monitor करो। To ensure that no problem or new risk emerge. To ensure that no problems or new risks emerge. Keep on monitoring the new projects and ongoing operations to ensure no new risks or problem emerge. What's an example? Risk identification is the first stage of रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजी को हाईलाइट कर दो। इससे पता चलता है, एक सेकंड, ये सबसे पहले फर्स्ट स्टेज है ना, इससे पता चलता है ऑर्गेनाइजेशन पता है इज एबल टू स्टडी द एक्टिविटीज एंड प्लेसेस वेयर इट्स रिसोर्सेज आर प्लेस्ड टू रिस्क। प्लेस्ड टू रिस्क मतलब प्लेस के माध्यम से लिख दो, एक्सपोज इज अ बेटर वर्ड, प्लेस के बाद लिखते हैं एक्सपोज। रिस्क आइडेंटिफिकेशन से क्या पता चलता है, ये पता चलता है मेरा कौन कौन सा रिसोर्सेज आर एक्टिविटीज, बिजनेस का कौन सा एक्टिविटीज एंड रिसोर्सेज आर एक्सपोज टू द रिस्क। करेक्ट रिस्क आइडेंटिफिकेशन इंश्योर्स इफेक्टिव रिस्क मैनेजमेंट, ठीक है। उसके बाद जो है जबरदस्ती बढ़ाया जा रहा है, यही था, ठीक है, इससे रिस्क मैनेजमेंट हो जाएगा। अगर आपने ठीक से रिस्क को क्या नहीं किया तो क्या नहीं कर सकेंगे। इफ यू डू नॉट आइडेंटिफाई द रिस्क यू विल नॉट बी एबल टू, इफ रिस्क मैनेजर्स डू नॉट सक्सीड इन आइडेंटिफाइंग ऑल द पॉसिबल लॉसेस ऑफ गेन, रिस्क मैनेजर अगर नहीं कर सका पॉसिबल लॉस और गेन को आइडेंटिफाई, तो फिर बाद में वो अनमैनेजेबल हो जाएगा। देन दिस नॉन आइडेंटिफाइड रिस्क विल बिकम नॉन मैनेजेबल, यानी अनमैनेजेबल। बस वहीं पर द ऑब्जेक्टिव ऑफ रिस्क आइडेंटिफिकेशन, मेरे से पूछो एक बार, पूछो व्हाट इज द पर्पस ऑफ रिस्क आइडेंटिफिकेशन। रिस्क आइडेंटिफिकेशन वो इंस्टीट्यूट बोला, बोला रिस्क आइडेंटिफिकेशन पर्पस क्या है, रिस्क आइडेंटिफिकेशन जो भी पोटेंशियल क्या है, रिस्क है लॉसेस है, उसको आइडेंटिफाई करना, देखना देख। द ऑब्जेक्टिव ऑफ रिस्क आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस इज टू इंश्योर दैट ऑल द पोटेंशियल रिस्क आर आइडेंटिफाइड। रिस्क आइडेंटिफिकेशन का ऑब्जेक्टिव है कि
इस रिस्क को आइडेंटिफाई करना. एग्जाम्पल, एक वेबसाइट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहा है, हम लोग एक वेबसाइट डेवलप कर रहे हैं, तो जो पूरा प्रोजेक्ट टीम है, पूरा प्रोजेक्ट टीम को ब्रेनस्टॉर्मिंग करना चाहिए. ब्रेनस्टॉर्मिंग मतलब चर्चा, इंटेंस डिस्कशन. ब्रेनस्टॉर्मिंग मींस इंटेंस डिस्कशन. तो वेबसाइट डेवलपमेंट करने के लिए हम लोग को क्या करना चाहिए, तो कैरी आउट रिस्क आइडेंटिफिकेशन, वन माइट वॉन्ट टू इन्वॉल्व द प्रोजेक्ट टीम, होल्ड अ ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन. हम लोग का जो प्रोजेक्ट टीम है उन लोगों को बोले इंटेंस डिस्कशन करें. इससे क्या होगा ना, वी विल शेयर कंबाइंड एक्सपीरियंस ऑफ डिफरेंट टीम मेंबर्स एंड डिक्रीज द प्रोबेबिलिटी ऑफ ओमिटिंग एन इंपॉर्टेंट रिस्क. तो इससे क्या होगा, इंपॉर्टेंट रिस्क छूट जाए, बोलो इंपॉर्टेंट रिस्क छूट जाए, इसका प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगा, क्योंकि सब लोग अपने एक्सपीरियंस लेकर जाएगा. फर्स्ट थिंग, रिस्क आइडेंटिफिकेशन में फॉलोइंग स्टेप्स, रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए फॉलोइंग स्टेप्स. Create a systematic process. Continue करके लिख दो, creating a systematic process में. To identify the objectives and success factors of project. To identify the objectives. To identify the objectives and success factors. To identify the objectives and success factors of project. To identify the objectives and success factors of project. To identify the objectives and success factors of project. अच्छा, हम लोग को अभी क्या करना है, रिस्क को क्या करना है, identify. तो भाई पहले तुम्हें systematic process से अपना जो project करने जा रहे हो, वो project का success factors को identify करो. जब तक तुमको ये नहीं पता कि तुमको चाहिए क्या, तो तुमको ऑब्स्टेकल्स कैसे पता चलेगा. पहले तो मेरा चाहत मेरे को जानना है, फिर ना बाधाएं पता चलती हैं. और जैसे तुम किसी को लव करते हो, तब ना ऑब्स्टेकल्स पता चलेगा उसको पाने का. दुनिया में सब तुम्हारे लिए ऑब्स्टेकल है क्या? उसका भाई, उसका परिवार तुम्हारे लिए ऑब्स्टेकल है. तो भाई पहले आइडेंटिफाई करोगे कि पहले लव आइडेंटिफाई करोगे? लव से ना फिर ऑब्स्टेकल आइडेंटिफाई होगा. याद रहेगा हम लोग को, बहुत सारे बच्चे अपना निजी जीवन जो है इमेजिन करने लगे हैं, अभी यहां पर आ जाओ, अभी यहां पर आ जाओ. तो पहले तुम क्या आइडेंटिफाई करोगे? प्रोजेक्ट, मतलब प्रोजेक्ट का सक्सेस फैक्टर. पहले आइडेंटिफाई करोगे प्रोजेक्ट का सक्सेस फैक्टर. आइडेंटिफाई कर लिया प्रोजेक्ट का सक्सेस फैक्टर, फिर ना तुम रिस्क को आइडेंटिफाई करना चालू करोगे. So first of all, you should identify the objectives and the success factors of the project. हो गया सर वो. अब गैदर करो इंफॉर्मेशन, जितना जानकारी सामने वाला के बारे में हासिल कर सकते हो करो. सामने वाला कौन? प्रोजेक्ट. तो अब इंफॉर्मेशन आप गैदर कर लो जहां से मिल सकता है. Reliable and high quality information is essential for risk management. Now applying risk identification tools, risk को identify करने का tools. अभी तक तुम risk का identify नहीं करे, अभी तक तुम project का success factors को identify किया. Create a systematic process for, create systematic process for identifying the objectives and the success factors of project. Gather as much information, reliable and quality information as possible. Now identify the risk identification tools. Apply risk identification tools. बस वही खाली हेडिंग. फिर डॉक्यूमेंट करो, जो जो रिस्क तुम आइडेंटिफाई किए हो एक रिस्क रजिस्टर में लिख लो. आइडेंटिफाइड रिस्क शुड बी रिटेन इन अ रिस्क रजिस्टर अलॉन्ग विथ कॉज एंड कंसीडर. डॉक्यूमेंट कैसे करोगे रिस्क को? जितना भी रिस्क है रजिस्टर में लिख लो, रिस्क रजिस्टर में लिख लो उसका कॉजेस एंड कंसीक्वेंसेस के साथ. जिस तरीके से तुमने रिस्क आइडेंटिफाई किया है वो भी तरीका भी लिखो. डॉक्यूमेंटिंग द रिस्क आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस एंड असेसिंग द प्रोसेस का इफेक्टिवनेस, ठीक है, ताकि इंप्रूव हो सके फ्यूचर यूज के लिए. बस वहीं पढ़ लो छठो पॉइंट. एक तो पहले दो पॉइंट जो था उसमें तो तुम क्या कर रहे थे, प्रोजेक्ट के बारे में जान रहे थे. क्या
create systematic process to identify the project success factors, to identify the project objective and the success factor. Gather as much information as possible, quality and reliable. Gather as much information as possible, quality and reliable. ठीक है, वो हो गया. Identifying या applying the risk identification tool, applying the success, ठीक है, for successful risk management, risk identification tools are very important. फिर document करो, जितना भी तुमने risk को क्या किया, identify, document कर लो along with the cause and consequence. अच्छा, पूरे risk management process को भी तुम क्या कर लो, document, ताकि वो future में हम लोग improve कर सके. बस देख लो, ठीक है. क्रिएट क्या बताओ, क्रिएट सिस्टमैटिक प्रोसेस फॉर आइडेंटिफाइंग द ऑब्जेक्टिव एंड द सक्सेस फैक्टर्स ऑफ द प्रोजेक्ट, गैदर इंफॉर्मेशन, फिर अप्लाइंग रिस्क आइडेंटिफिकेशन टूल, डॉक्यूमेंट कर लो जितना भी रिस्क को क्या किया हो, आइडेंटिफाई अलॉन्ग विद द कॉज एंड कंसिक्वेंस, डॉक्यूमेंट कर लिए, पूरा प्रोसेस को डॉक्यूमेंट कर लो एंड पूरा प्रोसेस का इफेक्टिवनेस को इवेल्युएट करो फॉर फ्यूचर इंप्रूवमेंट. ये सब एक्रोनिम बनाना चाहिए? नहीं. क्यों? क्योंकि चेन है, एक से एक कड़ी जुड़ते जाता है टेंशन आया. तो ये सब में जहां पर ऑलरेडी एक से एक कड़ी जुड़, पहले आइडेंटिफाई करना है हम लोग को, पहले हम लोग को बनाना है सिस्टमेटिक प्रोसेस फॉर आइडेंटिफाइंग ऑब्जेक्टिव एंड प्रोजेक्ट का की सक्सेस फैक्टर्स. उसी का इंफॉर्मेशन हम लोग को चाहिए एज मच एज पॉसिबल. रिस्क आइडेंटिफिकेशन टूल्स को अप्लाई करो, डॉक्यूमेंट करो, फिर डॉक्यूमेंट पूरे प्रोसेस को कर दो, इवेल्युएट कर दो इफेक्टिवनेस, कड़ी से कड़ी जुड़ते जाओ. सेवन आइडेंटिफिकेशन एसेंशियल्स, ये सेवन क्राइटेरिया एसेंशियल है रिस्क को आइडेंटिफाई करने के लिए. सेवन आइडेंटिफिकेशन एसेंशियल्स में डाल कर देना, सेवन एलिमेंट्स, सेवन एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ रिस्क आइडेंटिफिकेशन, सेवन essential elements, seven essential elements of risk identification, seven essential elements of risk identification. सबसे पहले हम लोग बात कर ही चुके हैं, टीम पार्टिसिपेशन होना चाहिए. अकेला इंसान रिस्क कितना आइडेंटिफाई करेगा, सारे रिस्क आइडेंटिफाई नहीं कर सकेगा, तो क्या होना चाहिए बताओ, टीम पार्टिसिपेशन होना चाहिए दोस्तों. फेस टू फेस इंटरेक्शन बिटवीन प्रोजेक्ट मैनेजर एंड टीम पसंद है. रिपीटेशन, सुनो, टीम शुड बी रेगुलरली क्या, अपडेटेड, बिकॉज इंफॉर्मेशन चेंजेस वेरी फ्रीक्वेंटली, इंफॉर्मेशन कैन चेंज वेरी, सो टीम शुड बी रेगुलरली अपडेटेड. इंफॉर्मेशन चेंजेस एज रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस प्रोसीड, इंफॉर्मेशन चेंज होते रहता है जैसे जैसे रिस्क मैनेजमेंट का प्रोसेस आगे बढ़ता है, तो इसलिए अपडेटेड रहना जरूरी है. अपडेटेड हो, अपडेटेड को हाईलाइट कर दो. अप्रोच में हो, आपका अप्रोच क्या रहना चाहिए, रूट कॉज तक जाने का. आइडेंटिफाई ऑल रूट कॉजेस, जो रिस्क है वो कोई कारण से होगा, ऐसे ही तो नहीं हो जाएगा रिस्क, उसका मेन कारण ढूंढ लो, रूट कॉज ढूंढ लो, जड़ ढूंढ लो उस रिस्क का. बस वहीं तक. डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर तो जितना लिखना चाहो लिख सकते हो आराम से, अभी तो ऊपर में पढ़े थे ना, वही सर कि डॉक्यूमेंटेशन ना खाली आइडेंटिफाइड रिस्क का अलॉन्ग विद द कॉज एंड कंसिक्वेंस बट ऑल्सो ऑफ द प्रोसेस. रूट्स एंड सिम्टम्स में हो, जो भी हम लोग बात कर रहे थे, जो सारे जमीन पर भी बोला गया था, सारे जमीन पर मतलब हम बता रहे हैं, अगर कोई मूवीज हमको इन्फ्लुएंस किया, अगर हमको टॉप मूवी चुनना हो तो शायद वो सारे जमीन पर ही होगा. तो मैं, मेरा देखने का नजरिया ही बदल गया बच्चों के प्रति. It released in 2009, understand? 2009 में वो रिलीज हुआ था लगभग उसी समय, ठीक है. अब हम पढ़ाना चालू कर दिए थे एट अ वेरी यंग एज, जब मान लो 19-20 साल के थे,
तभी से पढ़ाना चालू कर दिए थे एट द एज ऑफ 19 आई स्टार्टेड टीचिंग 19 साल में. तो बच्चे क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, बड़ा गुस्सा आता था, ये सब ना बड़ा भयानक वाला गुस्सा आता था. फिर वो मूवी आया, फिर हमको समझ आया एवरी चाइल्ड इज स्पेशल. ठीक है, तो अब कहाँ डांटते हैं, अब तो नहीं डांटते क्या? हाँ सर, आप 19 साल में फिर करते क्या थे जब इसको अगर आप डांटना नहीं बोलते हैं? नहीं, अभी डांटते नहीं है, बट उस समय जो है ना, मतलब यू कैन से दैट. तो अब उस मूवी में अगर याद हो, वो जाता है घर बच्चे के बाप से पूछ रहा है बताओ इसके बारे में, और वो बोलना चालू करता है ऐसा है वैसा है. ये तो आप मुझे सिम्टम बता रहे हैं, सिम्टम. मैं पूछ रहा हूं हुआ क्या है, व्हाट इज द रूट कॉज, ये सब कर क्यों रहा है? तो फिर बोलता है बदमाशी है, बदमाश का नहीं समझाया. जब वो बच्चा के बारे में बोलता है, ये देखे डी को बी लिखा है, बी को डी लिखा है, ये तो आप सिम्टम बता रहे कॉज क्या है. तो उसे ये याद रहना चाहिए रूट्स एंड सिम्टम. आपको क्या नहीं ढूंढना, सिम्टम नहीं चाहिए, रूट चाहिए. देखो तुम लोगों को मजाक लग रहा था, हम उसका रेफरेंस दे रहे थे. देखो रूट और सिम्टम का ही तो था. देखो इट इज एसेंशियल टू फाइंड द रूट कॉज ऑफ द रिस्क इंस्टेड ऑफ मिस्टेकिंग देम विद द सिम्टम. पीपल टेंड टू मिस्टेक द रूट कॉज विद द सिम्टम. डोंट फाइंड द सिम्टम, फाइंड द रूट कॉज. तुम पढ़ता नहीं है वो तुम्हारे सिम्टम है, तुम क्यों नहीं पढ़ता है वो रूट कॉज. सिम्टम कैन बी कंफ्यूज विद द रूट कॉज, मेकिंग इट क्रिटिकल टू डिस्कवर द ओरिजिन ऑफ द रिस्क. प्रोजेक्ट डेफिनेशन रेटिंग इंडेक्स, प्रोजेक्ट डेफिनेशन इस हम लोग रेट करते हैं कि किस प्रोजेक्ट में कितना ज्यादा रिस्क है. वी शुड रेट द प्रोजेक्ट कि इसमें कितना ज्यादा रिस्क. इट्स अ रिस्क असेसमेंट टूल दैट हेल्प्स डेवलप मिटिगेशन प्रोग्राम फॉर हाई रिस्क एरियाज. इवेंट ट्री मतलब सीक्वेंस ऑफ द इवेंट इन विच द प्रोजेक्ट विल बी कैरिड आउट. ठीक है, तो इवेंट ट्री में देखो, इवेंट ट्री रिप्रेजेंट्स एन इवेंट फॉलोड बाय ऑल फैक्टर्स एंड फॉल्स रिलेटेड टू इट. मतलब अगर ऐसा हो गया उसके कारण बहुत कुछ हो जाएगा. तो अगर बहुत कुछ बचाना है तो उस चीज को ही मत होने दो. Which will trigger various events. So, event tree मतलब समझ आ रहा है कि various events cannot take place all of a sudden. It will be triggered from a particular event. Stop that event. Prevent that event from happening. The top of the tree is the event, and it is supported by any condition that may lead to that event, helping with the likelihood visibility. So, event tree में जो आप event रोकना चाहते हैं trigger होने से, उसके जो कंडीशन है उसको रोक दो. बहुत सारे इवेंट्स को आप होने से रोकना चाहते हैं, ट्रिगर होने से रोकना चाहते हैं, तो द कंडीशन विच लीड्स टू दोज इवेंट शुड बी स्टॉप. लिख दो ये बात इवेंट्री में. अनफेवरेबल इवेंट्स मे अराइज आउट ऑफ अ पर्टिकुलर कंडीशन. Unfavorable events may arise out of a particular condition. So, to prevent those unfavorable events,
So to prevent those unfavorable events, comma, that condition should be managed. इसका एक्रोनिम बनाना पड़ेगा भाई. एक तो क्या क्या था पहले लेटर से इकट्ठा कर लो. एक तो टीम पार्टिसिपेशन था और बताओ रेपिटेटिव. टीम पार्टिसिपेशन था, रेपिटेटिव था, अप्रोच, डॉक्यूमेंटेशन, रूट्स, प्रोजेक्ट डेफिनेशन, रेटिंग इंडेक्स, इन्वेंटरी. ट्रेड तो हो गया, ट्रेड पीआर. क्या क्या लिखे? ट्रेड, ट्रेड ठीक है. परेड भी हो सकता है, इससे ज्यादा हो जाएगा, बट ठीक है, ट्रेड भी आ ठीक है. परेड के फिर क्या होगा? खाली टी याद करना पड़ेगा. आर में दो टो आर लगा देंगे ना. परेड क्या करना है? ट्रेड पी आर की परेड. रीड टीआरपी भी ठीक है, टीआरपी याद रहेगा. रीड टीआरपी कर दो. रीड आरटीपी कर दो. सर हम टीआरपी तेरे को पड़ा है, आरटीपी नहीं दिखता रिवीजन टेस्ट पेपर. रीड आरटीपी, रीड आरटीपी. रीड आरटीपी ज्यादा बढ़िया है ना. रीड करो आरटीपीस को. सर हमारा इंस्टीट्यूट निकालता क्या है सर रिवीजन टेस्ट पेपर? रीड आरटीपी. चलो चलो जा बताओ. रिपीटेटिव, इन्वेंटरी, अप्रोच, रिपीटेटिव, इन्वेंटरी, अप्रोच, डॉक्यूमेंटेशन, टीम वर्क और रूट्स एंड सिम्टम्स. यार इतना कुछ बोले थे उसके बारे में. और पीआरडीआई, अरे प्रोजेक्ट रेटिंग इंडेक्स, आइडेंटिफिकेशन इंडेक्स, प्रोजेक्ट डेफिनेशन रेटिंग इंडेक्स, पीडीआरआई. डन है? आंसू निकल पड़ेगा आंख से खुशी का. देखो क्या आया है, कैसा लग रहा है. चलो जाओ. ए चलो रे, हर बिजनेस को अपना सॉर्ट करना चाहिए, तभी जो उसका वीकनेस और थ्रेट होगा वो उसका क्या होगा, रिस्क. अब सुनो इसको याद करने का तरीका. स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी. दो चीज अंदर है. स्ट्रेंथ वीकनेस हमारे अंदर है, अपॉर्चुनिटी सेट हमारे बाहर है. इंटरनल एक्सटर्नल. स्ट्रेंथ वीकनेस, स्ट्रेंथ वीकनेस इंटरनल, अपॉर्चुनिटी सेट एक्सटर्नल. अब जो स्ट्रेंथ है वो तुमको प्रोजेक्ट अचीव करने में मदद करेगा, वीकनेस प्रोजेक्ट अचीव करने से प्रिवेंट करेगा. ठीक है, स्ट्रेंथ विल हेल्प यू इन अचीविंग द प्रोजेक्ट, वीकनेस विल प्रिवेंट, अपॉर्चुनिटी विल हेल्प, थ्रेट विल प्रिवेंट, prevent from achieving the project. चलो ऐश करो एकदम अर्जुन की तरह. स्ट्रेंथ है इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन का कैरेक्टरिस्टिक्स, हेल्प टू अचीव प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव. एक सेकेंड, इसमें से पहले मेरे को बताओ दो चीज जो है इंटरनल है, दो चीज एक्सटर्नल है. स्ट्रेंथ वीकनेस इंटरनल है, ऑब्जेक्टिव साइड एक्सटर्नल है. ऐसे कर लो जो अभी तक कलेक्ट किया. स्ट्रेंथ वीकनेस इंटरनल है, ऑब्जेक्टिव साइड एक्सटर्नल है. अब मेरे को बताओ, अब मेरे बच्चे मेरे को ये बताएंगे, इसमें से अचीव करने में क्या क्या मदद, प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव कौन कौन अचीव करने में मदद करेगा. हेल्प टू अचीव द प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव एंड अपॉर्चुनिटी. देखो अपॉर्चुनिटी में हो, हेल्प टू अचीव द प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव सेम है ना. और प्रिवेंट कौन करेगा, वीकनेस और थ्रेट. देखो वीकनेस में हो, वीकनेस क्या करेगा, प्रिवेंट अ प्रोजेक्ट from achieving the objective. Threat भी prevent a project from achieving it. और strength और weakness तुम्हारा internal है characteristic, और opportunity set external condition. याद कर लो फटाफट. strength weakness बताओ, internal पूरा बताओ, characteristic. strength weakness बताओ, internal characteristic, opportunity and threat are external condition. come on फटाफट. strength
strength, weakness, internal characteristics, and opportunity and threat are external conditions. Help to achieve the project objective, prevent, help, prevent. What's an example? Just take example as SWOT ka. Just take example as SWOT ka. Maan lo, say for example, ye SWOT analysis hai, ek ice drink, thanda thanda cool cool drink.